આ અભિયાનના ભાગરૂપે સીઆઈએસએફના ના જવાનો આજરોજ ગાંધી સમાધિ આદિપુર ખાતે પહોંચ્યા હતા ગાંધીધામ ચેમ્બર ઓફ કોમર્સ એન્ડ ઇન્ડસ્ટ્રી દ્વારા આ વીર જવાનોને સન્માનપૂર્વક આગળના પ્રવાસ માટે પ્રસ્થાન કરાવવામાં આવ્યા હતા આ પ્રસંગે ગાંધીધામ ચેમ્બર ઓફ કોમર્સના પ્રમુખ મહેશ પૂજ પૂર્વ પ્રમુખ તેજાભાઈ કાનગઢ મંત્રી મહેશ તીર્થાણી હરીશ માહેશ્વરી સહિતના ચેમ્બરના પદાધિકારીઓ અને શહેરની સંસ્થાપક સંસ્થા એસઆરસીના ડેપ્યુટી ચેરમેન પ્રેમ લાલવાણી ડાયરેક્ટર સેવક લખવાણી મુકેશ લખવાણી કમલેશ મહેદાસણી સહિતના અગ્રણીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા રિપોર્ટ ભારતીમાંથી જાણી ગાંધીધામ आज जो आ, बताया जो सी एफ से, एस एफ की जो की रैली पूरी है लखपत से लेके कन्याकुमारी तक निकले हैं और हमको जो आज गांधीधाम चैम्बर ऑफ कॉमर्स को जो उन्होंने सेवा का मौका दिया है क्योंकि ये देश देश के लिए सुरक्षा करने वाले जवानों को हमको सेवा करने का कम मौका मिलता रहा। उन्होंने हमको जो आज सेवा का मौका दिया इसके लिए हम सी के एफ के अंसारी और पूरी टीम का हम गांधीधाम चैम्बर ऑफ तरफ से आभार मानते हैं और उनका जो मेन जो हेतु है इसके सुरक्षित तट समृद्ध भारत उसका सबसे ज्यादा बेनिफिट भी इन्होंने जहाँ स्टार्ट किया है लखपत से लेके कच्छ जैसे कच्छ अपना पूरा कोस्टल बेल्ट पे है तो ये ये जो इनका हेतु है ये इनका जो मकसद है उसका सबसे बड़ा फायदा वैसे देखने जाओ तो गुजरात को सबसे ज्यादा गुजरात सोलह सौ सो किलोमीटर का समुद्र तट लगा हुआ है तो इनका जो मोटो के हिसाब से सुरक्षित तट समृद्ध भारत की ये जो रैली है तो पचास साइकिलिस्ट कोलकाता से निकले पिचहत्तर यहाँ से लखपत से निकले उनकी पूरी यात्रा तो एक भक्ति एक देश के एक विकास के लिए एक अच्छे मोटो के साथ निकले हैं पूरी यात्रा सुखमय हो और कुछ भी अड़चन ना हो उसकी हम भगवान से प्रार्थना करते हैं सबका हेल्थ अच्छा रहे और गांधीधाम चैम्बर को इस टाइप का सेवा का मौका दिया इसके लिए फिर से हम लोग सी एस के भी आभारी है और ऐसे कोई भी कार्य में आगे गांधीधाम चैम्बर ऑफ कॉमर्स जुड़ सकेगा तो सर हमेशा तैयार रहा है आगे भी हम लोग ये इसी ऐसे कोई भी काम में तैयार रहेगा और सबको खूब खूब बधाई और खूब खूब अभिनंदन करता हूँ कार्य के लिए सी अपने ने आज जो मोटिवेशन के साथ जो एक बीड़ा उठाया उसमें जल्दी से और अच्छे से सक्सेस हो थैंक यू। गुजरात? इस में हमें होमराम जिसका टीम दो हजार प... में माननीय मंत्री श्री अमित शाह जी द्वारा इसको झंडा दिखा के इसकी शुरुआत की गई थी